तो गाइज हमारे पास ये कैंट एस वाटर प्यूरीफायर है, जिसका हमने फ़िल्टर अभी 26/11/2020 को चेंज करवाया था और अब चल रहा है 2022 फरवरी। और इसका जब मैं इसका पीछे से पावर ऑन करता हूँ तो एक बीप साउंड आता है और इसमें वाटर इनटेक और प्यूरीफाई होना बंद हो गया है। इसका वाटर लेवल यहाँ पर दिखा रहा है अभी, और ये अभी बढ़ नहीं रहा है, इसमें कुछ नहीं हो रहा है, सिर्फ बीप बज रही है। और हम इसका आज भी ये बीप वाला जो टाइमर होता है वो रीसेट करेंगे और इसको वापस से चलाएंगे। तो पहले मैं इस फिल्टर को खाली कर लेता हूँ, जो बचा हुआ पानी है इसको निकाल लेता हूँ और बॉटल में भर लेता हूँ। इसका पावर प्लग निकाल लेता हूँ पहले मैं। अब इसको वॉल पे से उतार लेता हूँ मैं। इसके जो पेच होते हैं ना ऊपर वाले के, वो खोल लेता हूँ। टोटल इसमें 4 पेच होते हैं, वो मैं निकाल लेता हूँ। 2 ऊपर होते हैं और 2 साइड्स में होते हैं पेच। गाइस ये है कुछ अंदर से मटेरियल इसका, ये सारे फ़िल्टर और आरओ यूवी सब कुछ जो लगा हुआ है इसके अंदर। और ये ही इसमें ऊपर एक छोटा ब्लैक कलर का सेक्शन बना हुआ है सेंटर में, ये वाला। इसके अंदर ही ना ये एक लाइट लगी हुई है एलईडी की, और एक बटन है। ये बटन हमें प्रेस करना है जिससे ये रीसेट हो जाता है। तो मैं पहले इसको प्लग करके और ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। तो प्लग करके जैसे मैंने ऑन किया तो वापस से यहाँ पे एक लाइट जल रही है रेड कलर की, और बीप की साउंड आनी शुरू हो गई है कंटिन्यूसली। तो मैं इस बटन को प्रेस करके रखता हूँ थोड़ी देर के लिए, कुछ सेकंड्स के लिए। कुछ सेकंड्स प्रेस करने के बाद एक कट की आवाज़ आती है और बीप बंद हो जाती है। और कुछ ही सेकंड्स के बाद ये लाइट ग्रीन हो जाएगी वापस, जैसे कि देखिए आप, ग्रीन कलर की हो गई लाइट, और ये आरओ वापस से चलना शुरू हो गया है। तो बस इसी तरह से हम इसको रीसेट कर सकते हैं गाइस, बहुत ही इजी तरीका है। एक टाइमर लगा होता है इन आरओ फिल्टर्स के अंदर, तो कुछ 1 साल में या कुछ टाइम पीरियड के बाद अपने आप बीप बजती है और आरओ वर्क करना बंद कर देता है। मैं इसको अनप्लग करके वापस असेंबल कर देता हूँ। तो गाइस मैंने इसको वापस वॉल में हैंग कर दिया है और अब इसमें देखो पानी आना शुरू हो गया है। तो गाइस बस यही छोटी सी एक ट्रिक थी टाइमर रीसेट करने की। थैंक यू सो मच। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। बाय।